रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्तों आप खैर से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो मेरे भाई आज की जो वीडियो है ना, सिर्फ इसमें 15 बकरे हैं, वो भी प्योर गुलाबी में। तो इसमें काफ़ी फरमाइशें थी। व्हाट्सएप पे ऊपर 2-3 भाइयों ने मैसेज किए और मोहम्मद आज़म ने मैसेज किया था मुझे उकाड़ा से। भाई आज़म ने उसको मैं उसके लिए भी बना रहा हूँ और बाकी भी तमाम दोस्तों के लिए बना रहा हूँ वीडियो। मेरे भाई ये है कि इसमें 15 बकरे हैं कुर्बानी के लिए। ये वाइट हैं बिल्कुल। तो इसमें 3 से 4 सींग वाले हैं, बाकी सारे बगैर सींग में हैं। रेट मुनासिब होगा, थोड़ा सा होगा। वीडियो अच्छी होगी, वीडियो को लाइक शेयर आपने करना है, मेरा हक बनता है। बाकी मैं आपसे कुछ नहीं मांगता, सिर्फ वीडियो को लाइक शेयर मांगता हूँ। जहाँ से आप मेरी वीडियो देख रहे हैं एक कमेंट्स आपने करना है। जो परदेसी भाई हैं उनको सलाम करता हूँ, मेरी वीडियो परदेश में देखते हैं, बाहर की कंट्री में देखते हैं, तो उनका शुक्रगुजार हूँ। जो पाकिस्तान में मेरी वीडियो देखते हैं तो उनका भी शुक्रगुजार हूँ, जो मेरी वीडियो को लाइक शेयर भी करते हैं, मुझे कमेंट्स भी करते हैं। सब दोस्तों का मैं शुक्रगुजार हूँ, उनको सलाम करता हूँ। मेरे दोस्त, ये 15 बकरे की वीडियो मुख्तसर सी वीडियो है। इस वीडियो को आपने पूरा देखना है। रेट मैं इसी वीडियो में दूंगा। इनके कार्गो सर्विस मेरी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। जहाँ से आप ऑर्डर करेंगे आपको ये बकरे मिल जाएंगे। फ्रंट कैमरे की वीडियो है ये, लेकिन बैक कैमरे की मैं वीडियो दिखाता हूँ आपको। सही इसमें समझ नहीं आती फ्रंट में, तो सारा रिज़ल्ट क्लोज यानी कि VIP नहीं होता इनका, बिल्कुल जो है नॉर्मल सी वीडियो होती है। तो आज की वीडियो में मैं ये बकरे जो दिखा रहा हूँ ना, ये भी दोस्तों की फरमाइश थी आज़म भाई की, तो मैंने ये पहले भी बताया। लेकिन ये बकरे बड़े ज़बरदस्त हैं यार, क्वालिटी वाले हैं माशाल्लाह। तो इनको चला फिरा के दिखाएंगे। ये भूखे हैं, अभी देखें चारे के ऊपर ये खड़े हैं चारे के आसरे पे। तो इसी तरह के बकरे अगर और भी आपको चाहिए, जितनी तादाद में चाहिए, आप बेफ़िक्र हो के बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आ जाएं, तो इंशाअल्लाह हर क्वालिटी का जानवर आपको सस्ते रेट पे मिलेगा। मेरा इस लेवल पर का काम है कि मैं होलसेल डीलर हूँ। होलसेल के हिसाब से माल पूरे पाकिस्तान में भेज रहा हूँ। तो जहाँ से भी दोस्त आप आते हैं तो दोबारा आर्डर उसी हफ्ते में मुझे दोबारा भी ऑर्डर करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप जो ख़रीदेंगे, मुझसे ख़रीदारी करेंगे, तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप ख़रीदारी के बाद मुझसे ही माल लेंगे और किसी से नहीं लेंगे। कहेंगे रियाज भाई काश हम आपसे पहले ही रब्ता कर लेते हैं। बाकी मेरे भाई कालें मुझसे मिस हो जाती हैं काफ़ी दोस्तों की, मैं माजरा चाहता हूँ। बहुत कालें आती हैं, सारा दिन सुनता हूँ, लेकिन कुछ की मिस भी हो जाती हैं। तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा और भी आपकी कॉलें सुनने के लिए। 4 से 5 नंबर या 6 नंबर ये जो लगे हुए हैं, इन पे आप रब्ता कर सकते हैं। सारे मेरे अपने नंबर हैं, इन पे आप कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपके साथ तावन करेंगे और बकरे भी आपको, बकरियां भी, जो भी जानवर आपको चाहिए मुनासिब रेट पे देंगे। और आप वीडियो मेरी पूरी देखा करें, वीडियो देखो भी आप बैक कैमरे से, मेरे रेट भी सुनो, मुनासिब से रेट और VIP वीडियो। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। आप बैक कैमरे की वीडियो देखें। अरे अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, 1 लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दें। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। चलो मेरे भाई ये दिखा रहा हूँ आपको बैक कैमरे से। बैक कैमरे से ये क्वालिटी ज़रा वाज़े नज़र आती है और बकरे भी जो है ना माशाल्लाह, जानवर जो भी हों तो VIP नज़र आते हैं। बड़े खूबसूरत क्वालिटी में प्योर गुलाबी में है माशाल्लाह। इसमें जितने भी खड़े हैं सारे देखें, ये तोता फेस में। इनके फेस अगर देखेंगे आपको तो बहुत प्यारे लगेंगे, क्योंकि अच्छी चीज़ होती है और रेट भी थोड़े से होते हैं। यार देखो, मैंने जितना भी आपके साथ वीडियो शेयर की है, सबसे पहले तो ये है कि मैंने आपको दोबारा कभी नहीं दिखाई वो वीडियो। जो भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ वो एक बार दिखाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों की मेहरबानी है, आप मुझे सपोर्ट करते हैं, मुझसे ख़रीदारी कर लेते हैं। और बकरे जो है ना, मैं आपको करीब से ज़रा दिखा दूँ। ये इनका फेस देखें, है कि तोता फेस नहीं है माशाल्लाह। इसी तरह के यार फेस देखें, ये प्योर गुलाबी। ये लंबाई लेंथ देखें, इसकी लेंथ भी माशाल्लाह अच्छी है, इनकी हाइट भी अच्छी है और ये चीज़ें भी माशाल्लाह क्वालिटी में हैं। और जितने भी आप फार्मर हैं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जानते हैं और वो भी पूरे पाकिस्तान में मुझसे रब्ता करते हैं पूरे पाकिस्तान से, तो मेरे फार्म से ही माल जाता है। तो बाकी मेरे भाई वैक्सीन का अब जो है ना मौसम है, वैक्सीन के बारे में मैं नए फार्मर को आगाह कर दूं। आप PPR वैक्सीन करवानी है। अगर आपके पास PPR वैक्सीन मौजूद ना हो तो वो आप हमसे फ्री मंगवा सकते हैं। वो बहुत अहम है जानवरों के लिए। आप अपने जितना जानवर रख चुके हैं या आपके पास मौजूद हैं, सब के लिए जो है ना वो बेस्ट है, आप करवा सकते हैं। जो प्रेग्नेंट बकरियां 3 माह से ऊपर प्रेग्नेंट बकरियों को
प्रेग्नेंट बकरियों को आपने वैक्सीन नहीं करवानी, बाकी सब जानवरों को आपने वैक्सीन करवानी है। तो इंशाल्लाह आप हर मशवरा भी हमसे ले सकते हो और जानवर भी आप हमसे ले सकते हो, जिस तरह की क्वालिटी चाहिए। अगर मैंने आपको पहले कई बार कहा है बछड़े और गाय भैंस चाहिए, वो भी आपको मिल जाएगी। बकरियां जिस कलर की आप कहेंगे, जिस नस्ल की कहेंगे, जिस क्वालिटी की कहेंगे, वो आपको माशाल्लाह मिल जाएंगी। तो मैं आपको बताए होलसेल डीलर जैसे हूँ ना कि मेरा हक़ बनता है कि आपके साथ मुनासिब रेट वाले जानवर और वीआईपी क्वालिटी वाला जानवर आपको दिखाऊं। मेरी यही आपको पता है कि आदत है कि मैं एक बार वीडियो लगाता हूँ, वो शेयर भी एक बार करता हूँ अपने चैनल पे, दोबारा नहीं करता, तो अल्हम्दुलिल्लाह जानवर भी सेल हो जाते हैं। उसका वजह यही है मेरे भाई, कोई सिर्फ मेरे रेट थोड़े होते हैं। मैं आपके साथ तावन करता हूँ, आपका तावन मेरे साथ बहुत है। मैं सब दोस्तों का, सब व्यूवर का जो है ना शुक्रगुज़ार हूँ और इंशाअल्लाह आपका और मेरा ताल्लुक़ इसी तरह हमेशा पक्का और प्रॉपर रहेगा। बाकी मेरे भाई वीडियो ये आपने मुकम्मल देख लिया है और इसके रेट के हवाले से अगर मैं आपसे बात करूँ तो मुनासिब और थोड़ा सा रेट है। इनका फ़िक्स रेट जो मैं आपके साथ करना चाहता हूँ, माशाल्लाह मेरे भाई इनका रेट जो है ना बकरों का सिर्फ 20,000 रुपये है। देखें क्वालिटी भी देखें मेरे भाई और चीज़ भी देखें और इनकी नस्ल भी देखें, किसी चीज़ में कमी नहीं है। बाकी आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं और रब्ता भी कर सकते हैं मेरे साथ। इनका रेट मैंने आपके लिए सिर्फ 20,000 रुपये रखा है, ज़्यादा नहीं रखा। और आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं, मंगवा भी सकते हैं, कार्गो के लिए आप आ भी सकते हैं। ठीक है मेरे भाई, इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आप मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह। ये पूरी वीडियो देख लें मेरे भाई।